मार्केट में क्या चला है, 6 जनरेशन 7 जनरेशन 8 जनरेशन ये बना के देते हैं, आउटडेटेड, जिसकी गारंटी वारंटी नहीं मिलती। तो मैं दे रहा हूँ रनिंग। तो विकास भाई, मेरे एक सब्सक्राइबर है, उसको बजट पीसी बिल्ड कराना है, 15,000 उसका बजट है और कंपोनेंट एकदम नहीं चाहिए, 3 ईयर वारंटी तो कम से कम होनी चाहिए। क्या मिल सकता है वो बताइए। 15,000 में तो नहीं, 16,500 में दूंगा। चीजें वो दूंगा जो रनिंग चल रही है। ये नहीं कि जी आज की डेट में जो इस मार्केट में क्या चला है, 6 जनरेशन 7 जनरेशन 8 जनरेशन ये बना के देते हैं, आउटडेटेड, जिसकी गारंटी वारंटी नहीं मिलती। तो मैं दे रहा हूँ रनिंग। i3 10 जनरेशन है, इसकी वारंटी 3 ईयर है। उसके बाद 8 GB रैम है, क्रूशियल की गारंटी इसकी 10 साल। SSD M.2 NVMe SATA नहीं दे रहा, इसकी गारंटी 5 साल। ग्राफिक कार्ड अपना 610, यह है आपका जेब्रोनिक्स का, इसकी गारंटी कितनी, 3 साल। फिर उसके बाद है मदरबोर्ड 510 MSI का, इसकी गारंटी है 3 साल। इसके बाद इसमें कैबिनेट लगेगी, वो लगेगी इंटेक्स की, जिसकी सप्लाई की गारंटी है 2 साल। 16,500 में पूरा पीसी बिल्ट है।